मध्य प्रदेश के भिंड में भारतीय वायुसेना के AH-64 एपाचे हेलीकॉप्टर की क्रैश लैंडिंग, कोई कैजुअल्टी नहीं। मध्य प्रदेश के भिंड जिले में सोमवार को एक भारतीय वायुसेना EF के विमान ने क्रैश लैंडिंग की, एक पुलिस अधिकारी ने बताया। उन्होंने कहा कि इसमें कोई मौत नहीं हुई। मुझे पता चला कि विमान क्रैश लैंडिंग की है। इस लैंडिंग में किसी की मौत या चोट नहीं हुई। पुलिस के चंबल क्षेत्र के इंस्पेक्टर जनरल एस सक्सेना ने PTI से फोन पर कहा। भिंड के सुपरिंटेंडेंट ऑफ पुलिस मनीष खत्री ने इस घटना पर बात करने से इनकार करते हुए कहा कि यह EF के प्रवक्ता इसके बारे में